السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسول. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ہر قسم کی تعریف اور شکر اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے جو ہم سب کا خالق مالک مربی اور منتظم ہے. درود و سلام ہو انبیاء اکرام پر، خصوصاً نبی مکرم رحمت للعالمین امام الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے اصحاب پر. کتاب التوحید باب نمبر 9، غیر اللہ کے لیے جانور ذبح کرنا. اللہ کے علاوہ اللہ کی مخلوق میں سے کسی مخلوق کی رضا کے لیے، اس کی خوشنودی کے لیے جانور کو ذبح کرنا، یہ آج کا باب ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا، سورہ انعام آیت نمبر 162 اور 163، 162 163، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. قل ان صلاتی، کہہ دیجئے کہ میری صلات، میری نماز، و نسکی اور میری قربانی، و محیای اور میری زندگی، و مماتی اور میری موت، للہ رب العالمین، اللہ رب العالمین کے لیے. یعنی نماز صرف اللہ کے لیے، نماز کے سارے ارکان صرف، اور یہ عظیم شان عبادت ہے. امام ابن تیمیہ فرماتے ہیں، امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، بدری عبادت میں سب سے مہتم بھی شان عبادت، سب سے اہم عبادت نماز ہے، اور مالی عبادت میں سب سے اہم عبادت قربانی ہے. مالی عبادت میں سب سے اہم عبادت قربانی ہے. تو نماز اللہ کے لیے اور اللہ ہی کی رضا کے لیے. کہہ دیجئے میری نماز، و نسخی اور میری قربانی، و محیایا اور میری زندگی، و مماتی اور میری موت، للہ رب العالمین، اللہ رب العالمین کے لیے. لا شریک لہ، اس کا کوئی شریک نہیں، و بذالک امرت، اور مجھے اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ میں اس کا سب سے پہلا فرما بردار ہو جاؤں، یعنی مسلمان ہو جاؤں. و انا اول المسلمین، اور مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں مسلم ہو جاؤں. تو قربانی یہ اللہ کی عبادت ہے، نماز اللہ کی عبادت ہے. تو جو عبادت اللہ کی ہے وہ غیر کے لیے نہیں ہو سکتا. قربانی کے تعلق سے دو چیز اہم ہیں. ذبح میں دو چیزیں اہم ہوتی ہیں، پہلا کسی کا نام لے کر ذبح کرنا، اور دوسرا کسی کا قرب حاصل کرنے کے لیے ذبح کرنا. کسی کا قرب یعنی کسی کی خوشنودی، کسی کو راضی کرنے کے لیے قربانی کرنا، اور کسی کا نام لے کر کے قربانی کرنا، اور ایک تیسری چیز ہوتی ہے کسی کی طرف سے قربانی کرنا. لوگ اس میں بہت کنفیوز کرتے ہیں کہ تم بھی تو اپنے نام سے قربانی کرتے ہو عید میں. یہ بالکل ہی جاہلانہ قسم کی بات ہے. بھائی، میں نے جو پیسے لگایا ہوں جانور کو خرید کے لایا ہوں، یا میرا جانور ہے تو میں اپنے نام سے قربانی کر رہا ہوں، یا اپنے گھر والوں کے نام سے، اپنے خاندان یا اپنے رشتہ دار کے نام سے قربانی کر رہا ہوں. یعنی وہ جو قربانی پیش کی جا رہی ہے وہ کس کی طرف سے ہے، یہ بالکل الگ مسئلہ ہے کہ وہ قربانی پورے گھر کے طرف سے ہے یا کسی ایک شخص کے طرف سے. جیسے کسی کو قربانی کرنے کے لیے بلایا گیا، جانور ذبح کرنے کے لیے بلایا گیا، تو وہ پوچھے گا نا کہ یہ جانور کس کا ہے، کس کے طرف سے. وہ اپنے طرف سے تو قربانی نہیں کرے گا، اور جس کے طرف سے قربانی ہوگی، یعنی جس کا وہ جانور ہے یا جس کے طرف سے قربانی ہو رہی ہے، اس کو اجر ملے گا. تو یہ بالکل الگ میٹر ہے کہ کس کا جانور ہے اور کس کے طرف سے وہ قربان کیا جا رہا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ جس کا جانور ہے اس کے طرف سے قربان کیا جائے گا، یا جس کا جانور ہے وہ کہے گا کہ میرے ماں باپ کے نام سے یا فلاں رشتہ دار کے نام سے قربان کرو. پھر اس کے بعد قربانی کا مسئلہ شروع ہوتا ہے. ایک تو یہ ہو گیا کہ کس کے طرف سے ہے، کس کا جانور ہے یا کس کی اجازت ہے، اس کی اجازت ہے، اور دوسرا پھر یہاں سے اب قربانی کا مسئلہ شروع ہوتا ہے. اور اس میں دو اہم مسئلے کہ کس کا نام لے کر کے قربان کیا جا رہا ہے اور کس کی رضا کے لیے قربان کیا جا رہا ہے. اس میں چار اہم باتیں ہیں. پہلا یہ کہ اللہ ہی کے نام سے قربان کیا جا رہا ہے، بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر کے، اور اللہ ہی کی رضا کے لیے قربان کیا جا رہا ہے. دوسرا مسئلہ یہ کہ اللہ کا نام لے کر کے قربان کیا جا رہا ہے لیکن اللہ کی رضا کے لیے نہیں، کسی اور کو راضی کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے. تیسرا مسئلہ یہ
कि किसी और का नाम लेकर के कुर्बान किया जा रहा है और किसी और को ही राजी करने के लिए कुर्बान किया जा रहा है, किसी और का नाम लेकर के और किसी और को राजी करने के लिए कुर्बान किया जा रहा है। और चौथा ये कि किसी और का नाम लेकर के कुर्बान किया जा रहा है लेकिन उसमें अल्लाह की रजा भी शामिल है। तो इसको, ये चार चीजें मैंने आपके सामने पेश किया, इसको आप समझे। नंबर एक, अल्लाह का नाम लेकर उसी के तकर्रुब, यानी नाम भी अल्लाह का लिया है और अल्लाह ही का तकर्रुब यानी अल्लाह ही की खुशनुदी चाहता है, अल्लाह ही की कुर्बत चाहता है, कि कसद से ज़िबा किया यानी उसी नियत से ज़िबा किया, नाम भी अल्लाह का लिया बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर और अल्लाह ही को राजी करने के लिए इसी नियत से कसद किया, इसी नियत से ज़िबा किया। ये सरासर तौहीद और इबादत है, ये सरासर तौहीद और इबादत है। इस सूरत में ज़िबा करने के लिए दो शर्तें हैं, पहली तो ये कि अल्लाह के तकर्रुब के इरादे से ज़िबा करें, दूसरा ये कि अल्लाह का नाम लेकर ज़िबा करें जैसा कुर्बानी और अकीके वगैरह में होता है। अगर जानबूझकर अल्लाह का नाम ना लिया तो ज़िबा हलाल ना होगा, अगर जानबूझकर के अल्लाह का नाम ना लिया तो ज़िबा हलाल ना होगा। ये दोनों शर्तें बएक वक्त होगी तब ही ज़िबा अल्लाह के तकर्रुब और मकसूद होगा, अल्लाह के यहाँ वो कबूल होगा। अब यहाँ पे इसी मसले के अंदर एक और मसला निकलता है कि और अगर अल्लाह के तकर्रुब के लिए नहीं बल्कि मेहमानों के मेहमान नवाजी के लिए या अपने खाने के लिए ज़िबा करे तो ये जायज है, शरण इसकी इजाजत है क्योंकि इसने अल्लाह का नाम लेकर ज़िबा किया है, गैर अल्लाह का नाम नहीं लिया, ये वईद में दाखिल होगा और ना मुमानियत में। यानी अल्लाह का नाम लेकर के ज़िबा किया है लेकिन खुद के खाने के लिए या किसी मेहमान के लिए तो ये जायज है, इसमें कोई हर्ज नहीं है। दूसरा मसला, ज़िबा तो अल्लाह के नाम लेकर किया है, ज़िबा तो अल्लाह का नाम लेके किया है लेकिन मकसूद उससे गैर अल्लाह का तकर्रुब है, अल्लाह के अलावा किसी और को राजी करने के लिए कि फला राजी हो जाएंगे तो वो मेरे लिए दुआ कर देंगे अल्लाह रब्बुल इज्जत से, या मेरी बिगड़ी बना देंगे, या मेरा फला काम हो जाएगा, जैसे आज लोग मन्नत मानते हैं कि अगर औलाद हो गई तो हम एक जानवर ज़िबा करेंगे ग्यारहवीं में, अगर ये काम हो गया, अगर निकाह हो गया या ये काम हो गया, ये कारोबार अच्छा हो गया तो हम एक जानवर ज़िबा करेंगे फला महीने में और फला तारीख में। तो ज़िबा तो अल्लाह का नाम लेकर के किया बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, लेकिन जिसका जानवर है उसकी नीयत क्या है कि फला बुजुर्ग खुश हो जाए और वो खुश होकर के अल्लाह रब्बुल इज्जत से मेरे लिए ये दुआ करें या वो खुद ही मुझे अता कर दें। फिर से समाप्त फरमाए, ज़िबा तो अल्लाह के नाम लेकर किया है लेकिन मकसूद उससे गैर अल्लाह का कुर्ब है, गैर अल्लाह की नजदीकी चाहता है। मसलन ज़िबा के वक्त ये कहे कि बिस्मिल्लाह मैं अल्लाह का नाम लेकर ज़िबा करता हूं और इस ज़िबा से उसकी नियत किसी मदफून यानी जो मदफून शख्स हैं, बुजुर्ग हैं, वली हैं, नेक हैं के तकर्रुब के लिए करता हूं कि फला राजी हो जाए, और बाकायदा ऐलान भी किया जाता है कि फला के नाम की नियाज है, फला को राजी करने के लिए किया जा रहा है, उनके नाम की ये कुर्बानी है, तो ये शिर्क होगा और ये नाजायज होगा। बाज़ देहाती या शहरी लोग का ये तरीका है, बाज़ देहाती और शहरी लोगों का ये तरीका है, क्यों ये गलत हो जाएगा, क्योंकि किसी और की रजा के लिए उसने किया है, ये इबादत है कुर्बानी और इबादत गैरुल्लाह के लिए हो गई। जानवर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पैदा किया है और अल्लाह ही का हक है कि उसको कुर्बान किया जाए अल्लाह के रास्ते में। बाज़ देहाती या शहरी लोगों का ये तरीका है कि वो किसी की आमद पर, अब इसको भी समझ लें, ये बाज़ दफा इल्म ना होने की वजह से हम लोगों से भी हो जाता है। तो बाज़ देहाती या शहरी लोगों का ये तरीका है कि वो किसी की आमद पर यानी किसी मेहमान पर उसके ताज़ीम के लिए, किसी मेहमान की इज्जत अफजाई के लिए, ताज़ीम के लिए, ज़ेबाइश व खुश नुमाई या जानवर को ज़िबा करके उसका इस्तकबाल करते हैं, जानवर को ज़िबा करके उसका इस्तकबाल करते हैं। इस ज़िबा में अगरचे अल्लाह का नाम लिया जाता है, इस ज़िबा में अगरचे अल्लाह का नाम लिया जाता है लेकिन चूंकि इसका मकसूद गैर अल्लाह को राजी करना होता है इसलिए उलमा ने इस फ़ैल को हराम होने का फतवा दिया है। तो इस अमल से हम बचें कि किसी मेहमान की मेहमान नवाजी के लिए, उसको खुश करने के लिए, उसका तकर्रुब हासिल करने के लिए, उसको राजी करने के लिए, या फला हमारे ऑफिसर हैं अगर वो खुश हो जाएंगे तो हमारा प्रमोशन कर देंगे,
इस किस्म की कोई भी अगर नियत है तो इस नियत से किसी जानवर को जिबा नहीं किया जा सकता। उसके जिस्म में खून की रवानगी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने की है, उस जान को अल्लाह ने बनाई है, वो अल्लाह ही के नाम पर और अल्लाह ही की रजा के लिए कुर्बान किया जाएगा। चूंकि इसमें गैर अल्लाह के लिए खून बहाया जाता है, इसलिए इसका खाना भी जायज नहीं होगा। सिर्फ अल्लाह ताला ही के ताजीम करना जायज है। जब रगों में खून उसने जारी किया है तो फिर ताजीम व इबादत का हकदार भी वही है। जानवर उसके नाम पर जिबा हो सकता है जो उसका खालिक व मालिक है। जानवर उसी के नाम पर जिबा हो सकता है जो उसका खालिक व मालिक है। तीसरा मसला, जिबा गैर अल्लाह का नाम लेकर किया जाए और उससे मकसूद भी गैर अल्लाह की तकरीब हो। गैर अल्लाह के नाम से भी जिबा किया गया और गैर अल्लाह को ही खुश करने की उसमें नियत हो, ये बहुत बड़ा शिर्क है। चौथा, जिबा गैर अल्लाह का नाम लेकर किया जाए और उससे मकसूद अल्लाह का तकर्रुब हो। गैर अल्लाह के नाम से जिबा किया गया लेकिन मकसद ये भी है कि अल्लाह भी राजी हो जाए। और कभी ऐसा भी होता है कि जिबा तो किसी बुजुर्ग के लिए किया जाता है मगर नियत यह होती है कि उससे अल्लाह का भी कुर्ब हासिल किया जाए, तो ये भी दर हकीकत शिर्क है। सूरह अनाम आयत नंबर 121 में अल्लाह सुब्हान तआला ने फरमाया, और जिन जानवरों की जिबा पर अल्लाह का नाम न लिया जाए, जिन जानवरों की जिबा पर अल्लाह का नाम न लिया जाए उनमें से कुछ ना खाओ, और बिलाशुबा ये फस्क और नाफरमानी है। ये फस्क है यानी गुनाह है और नाफरमानी। तो आयत को फिर से समाप्त फरमाएं। इस बाब की पहली आयत जो मुअल्लिफ ने नकल की, सूरह अनआम आयत नंबर 162-163, कुल इन्नस्सलाती, कह दीजिए कि मेरी नमाज, व नुसुकी और मेरी कुर्बानी, व महयाया और मेरी जिंदगी, व ममाती और मेरी मौत, लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाह रब्बिल आलमीन यानी सिर्फ अल्लाह रब्बिल आलमीन के लिए, ला शरीक लहु, उसमें कोई शरीक नहीं, यानी नमाज के अंदर, कुर्बानी के अंदर, जिंदगी और मौत के अंदर उसमें कोई शरीक नहीं, वह बिज़ालिका उमिरतु, और कहिए कि मुझे हुक्म दिया गया है, वह अना अव्वलुल मुस्लिमीन, और मैं अव्वल मुस्लिम हूं, मैं अव्वल ताबे फरमान हूं, मैं इस बात का ताबे फरमान हो गया कि मैं नमाज सिर्फ अल्लाह के लिए पढ़ूंगा, मैं कुर्बानी सिर्फ अल्लाह के लिए करूंगा, और मेरी जिंदगी और मौत सिर्फ अल्लाह के लिए होगी और मैं मुशरिकों में से नहीं। सुभान अल्लाह। दूसरी आयत सूरह कौसर आयत नंबर 2, फसल्ली रब्बिका वन्हर, बस तुम अपने रब के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी दो। यहां पर भी नमाज और कुर्बानी को एक साथ लाए। ये बहुत अजीम इबादत है, बदनी इबादत में सबसे महतम्बिशान इबादत नमाज, और माली इबादत में सबसे महतम्बिशान इबादत कुर्बानी। इस बाब में एक हदीस, हजरत अली रजी अल्लाह फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे चार बातें इरशाद फरमाई। हजरत अली फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह ने मुझे चार बातें इरशाद फरमाई। पहला, जो शख्स गैर अल्लाह के लिए जानवर जिबा करे उस पर अल्लाह ताला की लानत हो। अल्लाह की लानत होने से क्या मुराद है? अल्लाह की रहमत से धुतकार दिया गया, अल्लाह की रहमत से दूर हो गया, और अल्लाह की लानत से मुराद अल्लाह का अजाब हो उस पर, यानी ऐसी सख्त बद्दुआ नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और हम सब का अकीदा है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मर्जी से नहीं कहते, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि मेरा नबी अपने तरफ से नहीं कहता, वो वही कहते हैं जो वही इलाही हो। तो रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म से कहा कि वो हलाक और बर्बाद हो जाए, तबाह हो जाए, यानी वो अल्लाह की रहमत से दूर हो जाए जिसने गैरुल्लाह के नाम से ज़बह किया। दूसरा, जो शख्स अपने वालदेन पर लानत यानी गाली दे उस पर भी अल्लाह की लानत हो। अपने वालदेन को गाली दे या अपने वालदेन को लानत करे, ये लानत भी गाली होती है। तो वालदेन को लानत करे और दूसरा की गाली दे, तो साहबा ने पूछा कि रसूल ये कैसे कि लोग अपने वालदेन को गाली दें? तो आपने फरमाया, दूसरे की माँ बाप को गाली देना ये ऐसा है कि अपने माँ बाप को गाली देना, क्योंकि जब तुम दूसरे के माँ बाप को गाली दोगे तो वो पलट करके तुम्हारे माँ बाप को गाली देगा, यानी गाली का सबब बनेगा, तो गाली का सबब तुम बने हो इसलिए तुम गुनहगार हो। अल्लाह, जो शख्स अपने वालदेन पर लानत करे उस पर भी अल्लाह ताला की लानत हो। तीसरा, जो शख्स किसी बिदाती को पनाह दे उस पर भी अल्लाह की लानत हो। यहां पे जो लफ्ज आया मुहदिस, मुहदिस कहते हैं या मुहदस भी इसको पढ़ा गया है, मुहदिस भी पढ़ा गया, मुहदस भी पढ़ा गया है कि मुजरिम को पनाह दे जिस पर हद लग चुकी है, मतलब ऐसा मुजरिम है जिस पे हद कायम हो गई,
जैसे जिना पर हद कायम हो गई है, या खून करके वो भागा है उस पर हद कायम हो गई है, या चोरी करके भागा है उस पर हद कायम हो गई, और ऐसे को जिस पे अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से हद कायम हो गई है, काजी ने हद लगा दिया है और उसको कोई पना देता है, तो इस पर भी अल्लाह की लानत हो, यानी अल्लाह का गजब टूटे इस पर, अल्लाह की रहमत से ये धुतकार दिया गया। मुहदीस का दूसरा मतलब है कि बिदाती को पना दे। बिदाती कौन? जो दीन के अंदर सवाब की नियत से नई नई चीज ईजाद करता है, ऐसे बिदाती को जो पना दे उस पर भी अल्लाह की लानत हो। चौथा, और जो शख्स हुदूद जमीन के निशानात को बदले इस पर भी अल्लाह की लानत हो। हुदूद जमीन यानी जैसे खेत की मेड़ होती है और उसको वो हर साल थोड़ा सा हटाते चले जाए, उसको आगे करता चला जाए, या 5-6 साल में उसको थोड़ा सा सरका दे, जो फेंसिंग बनी हुई है उसको थोड़ा सा सरका दे, घर का सामने का रास्ता है उस रास्ते में थोड़ा सा अपना अतिक्रमण जिसको थोड़ा सा और बढ़ा ले, लोगों को जाने आने में परेशानी हो रही है और उसने कब्जा कर लिया उसके ऊपर, अल्लाहु अकबर। दूसरी हदीस में आता है कि एक बालिश्त भी जमीन अगर किसी ने हड़पा है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत कल कयामत के दिन 7 तबक जमीन उसके ऊपर लाद देगा। ले देखो, जमीन की बहुत जरूरत थी, एक बालिश्त हड़पा था, 7 जमीन उसके ऊपर लाद दी जाएगी। आप सोचे क्या हालत होगी, यानी 7 जमीन नीचे उसको धसा दिया गया, उसके ऊपर पटक दी गई। महाशा फरमाती है कि इस अमल से बहुत बचो, अगर कोई ऐसी बात भी करता छोड़ दो उसको, बहुत सख्त संगीन जो। और जो शख्स हुदूद जमीन के निशानात को बदले उस पर भी अल्लाह की लानत हो। मुस्लिम शरीफ हदीस नंबर 1978। हदीस वापस लौटे, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे 4 बातें इरशाद फरमाई। पहली बात, जो शख्स गैर अल्लाह के लिए जानवर ज़िबा करे, ये हमारा मौजू है। तो गैर अल्लाह के लिए जानवर ज़िबा करना आज के इस दौर में, और ये पहले से चला आ रहा है, पहले लोग लात उज़्ज़ा मनात या खाने काबा के अंदर जो बुत रखे हुए थे अम्बिया अलैहिस्सलाम के और दूसरे, तो इनके नाम से जानवर ज़िबा करते थे। क्या मकसद था इसके पीछे? कि हमारी फसल अच्छी हो जाएगी, हमारे यहाँ रिश्ते अच्छे हो जाएंगे, हमारा कारोबार अच्छा चल पड़ेगा, हमारी औलाद नहीं है औलाद हो जाएगी, बेटा नहीं है बेटा मिल जाएगा। तो नजरें मानते थे कि अगर ये काम हो गया तो 1 जानवर ज़िबा करेंगे, काम हो गया तो 10 जानवर ज़िबा करेंगे। और फिर उस तारीख का एहतमाम किया जाता, उस बुजुर्ग की पैदाइश का या वफात का, और उस दिन का एहतमाम करके जानवर ज़िबा किया जाता। नाम तो अल्लाह ही का लेते, बिस्मिल्ला अल्लाह अकबर। जो जानवर ज़िबा कर रहा उसकी नियत यह है कि फला बुजुर्ग खुश हो गए, उन्होंने मेरे लिए दुआ की, फला बुजुर्ग की ये निगाहें करम थी, या फला बुजुर्ग ने ही मुझे अता कर दिया, उन्हीं ने मुझे ये दिया है, उन्हीं की रहमो करम से मैं जी रहा हूं, उन्हीं की निगाहें करम से मैं जी रहा हूं, इसलिए मैंने ये कुर्बानी किया। ये इबादत है अल्लाह रब्बुल इज्जत की कुर्बानी। अल्लाह ने उस जानवर को पैदा किया, अगर वो किसी और के नाम पर उसको ज़िबा करता है तो ये इबादत उसने किसी और की, इसलिए ये शिर्क अकबर, किसी और की उसने इबादत की। और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये अल्लाह की रहमत से धुतकार दिया गया, ये अल्लाह की रहमत से दूर कर दिया गया, ये अजाब का मुस्तहिक हो गया। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस बड़े जुर्म से हम सबको महफूज। एक और हदीस देखते हैं, तारिक बिन शहाब रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। असल में ये रिवायत तारिक बिन शहाब रजी अल्लाह अन्हु से नहीं है, ये है हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह अन्हु से, और ये मौकूफन रिवायत है, यानी हजरत सलमान फारसी का ये कॉल है, तारिक बिन शहाब रजी अल्लाह अन्हु का ये कॉल या ये हदीस नहीं है। तो वाकई ये है और ये सही हदीस है, इसमें कोई भी गर्द नहीं है, यानी कोई भी इसके अंदर शक और शुबा नहीं है, ये बिल्कुल सही हदीस कि एक शख्स एक मक्खी की वजह से जन्नत में गया और एक शख्स एक मक्खी की वजह से जहन्नम में पहुंच गया। अब बज़ाहिर तो ऐसा लग रहा है कि इतना छोटा सा एक हकीर कीड़ा, एक हकीर मक्खी, और उसकी वजह से कोई जन्नत में चला जाए और उसकी वजह से कोई जहन्नम में चला जाए, ये कैसे हो सकता है? तो लोगों ने पूछा ये कैसे, तो दो आदमियों का एक कौम पर गुजर हुआ। जैसे सलमान फारसी बताते हैं कि दो आदमियों का एक कौम पर गुजर हुआ जिसका एक बुत था, वो किसी को वहां से चढ़ावा चढ़ाए बगैर गुजरने की इजाजत नहीं देते थे। क्यों ऐसा करते थे? जाहिर सी बात है कि ये उनको ऐसा लगता था कि ये हमारे माबूद की बेइज्जती है कि कोई यहां से गुजर रहा है और वो हमारे माबूद की ताजीम नहीं कर रहा, इज्जत नहीं कर रहा, एहतराम नहीं कर रहा, मोहब्बत का इजहार नहीं कर रहा, और वहां पे झुक नहीं रहा और सजदा नहीं कर रहा और कुछ चढ़ावा नहीं चढ़ा रहा, यानी हमारे माबूद की ये बेइज्जती है।
जैसे आप देखेंगे कि बाज दफा किसी घर में हम जाएं और वहां पे कोई हराम अल्लाह के गैर का चढ़ावा चढ़ाया गया खाना बनाए और हम ना खाएं तो उसको बड़ी बेइज्जती महसूस होती है। वो जबरदस्ती करता कि एक लुकमा ही खा लो, थोड़ा सा ही खा लो, बैठ जाओ। क्यों? क्योंकि वो अपने माबूद की भी बेइज्जती महसूस कर रहा है और अपने आप की भी, कि हमारे खाने का इनकार कर रहा है। और फिर कई दलाइल देते हैं कि अल्लाह ही का तो नाम लिया गया है, दाना है, दाने का इनकार करते हो, तो जो सूद का कारोबार कर रहे हैं वो भी तो दाना है, वो भी तो खाने की चीज है, फिर उसका क्यों इनकार कर रहे हैं? क्योंकि वो सूद का है। जिस रब ने सूद को हराम किया है उस रब ने ही इसको हराम किया है कि गैर के नाम पे जो चढ़ावा चढ़ाया गया है वो हराम है। अल्लाह की चीज है, वो अल्लाह के अलावा किसी और को राजी करने के लिए कैसे चढ़ा सकते हैं? तो दो आदमियों का एक कौम पर गुजर हुआ जिसका एक बुत था, वो उसको वहां से चढ़ावा चढ़ाए बगैर किसी को जाने की इजाजत ना थी। उन लोगों ने उनमें से एक से कहा, मतलब ये दो आदमी वहां से गुजर रहे थे, दोनों को पकड़ लिया और एक से कहा कि चढ़ावा चढ़ाओ। उसने कहा मेरे पास चढ़ाने के लिए कुछ नहीं। उसने कहा नहीं, ये काम जरूर करना होगा, मतलब तुम जा नहीं सकते यहां से, तुम्हें तो चढ़ावा चढ़ाना ही पड़ेगा। जैसे कहते हैं ना, खाना तो पड़ेगा ही, भले एक चम्मच खा लो और आ जाओ, बैठ जाओ, बस फोटो भर खिंचाना जरूरी है कि तुम भी शामिल हो हमारे इस रस्म में, तुम्हें ये काम जरूर करना होगा, ख्वा एक मक्खी चढ़ा दो। मतलब तुम्हारे पास कुछ नहीं है ना चढ़ाने के लिए, तुमने कुछ नहीं लेकर के आओ, ना चादर लेकर के आओ, ना शिरनी लेकर के आओ, ना नारियल लेकर के आओ, कुछ नहीं लाया ना, तो अच्छा ठीक है एक मक्खी पकड़ करके चढ़ा दो। यानी वहां पर तुमने कोई जानवर लेकर के नहीं गए हो, ना बकरी है, ना बकरा है, कोई चीज नहीं है, ना मुर्गा है, तो अब ऐसा करो एक मक्खी पकड़ करके चढ़ा दो। ये जिद थी, अगर तुमने हमारे माबूद के नाम पर चढ़ा दी तो इसका मतलब है कि तुमने दिल में हमारे माबूद की ताजीम है। अगर तुमने चढ़ा दी तो इसका क्या मतलब है कि तुम्हारे दिल में हमारे माबूद की ताजीम है, वरना नहीं है। और हमारे माबूद की अगर तुमने ताजीम नहीं किए तो तुम जिंदा यहां से जा नहीं सकते। तो इसका एक ही रास्ता है कि यहीं से मक्खी पकड़ करके मार के चढ़ा दो। उसने एक मक्खी को चढ़ावा चढ़ा दिया, उसने एक मक्खी का चढ़ावा चढ़ा दिया। उलमा ये फरमाते हैं कि उसने दिल की खुशी से वहां पे मक्खी चढ़ाया था, दिल के इरादे से चढ़ाया था और उसे मजबूर नहीं किया गया था, खुशदिली से किया था। एक मतलब तो यह है कि उसने खुशदिली से चढ़ाया था। दूसरा, उस उम्मत में जबरदस्ती करने पर भी मुआखिजा होता था, क्योंकि ये बनी इसराइल की रिवायत है। तो बनी इसराइल में या उस उम्मत में जिस उम्मत का ये वाकया है उसमें जबरदस्ती भी मुआखिजा होता था। जैसे उम्मत मोहम्मदिया में जबरदस्ती मुआखिजा नहीं है। अगर किसी का दिल का इरादा नहीं है और जबरदस्ती कोई कर रहा है और जान बचाने के लिए कर लिया तो मुआखिजा नहीं है, लेकिन अगर दिल की खुशी से कोई करता है तो फिर उसका मुआखिजा। तो यहां पर जैसे अल्फाज जो हदीस के ये है, उसने एक मक्खी को चढ़ावा चढ़ा दिया, उन लोगों ने उसका रास्ता छोड़ दिया। ये पहला शख्स था, उसको कहा गया कि चढ़ावा चढ़ाओ, उसने कहा मेरे पास कुछ चढ़ावा ही नहीं है, कहा मक्खी मार के चढ़ा दो, उसने उठाया और चढ़ा दिया, मतलब दिल की खुशी के साथ उन्हें चढ़ा दिया, या जो भी मामला होगा वल्लाह वाला। तो उन लोगों ने उसका रास्ता छोड़ दिया और उसे आगे जाने की इजाजत दे दी और उस मक्खी के सबब वो जहन्नम में जा पहुंचा, उस मक्खी के सबब वो जहन्नम में जा पहुंचा। उन्होंने दूसरे से कहा तुम भी कोई चढ़ावा चढ़ाओ, तो उसने कहा मैं तो अल्लाह ताला के सिवा किसी के वास्ते से कुछ भी चढ़ावा नहीं चढ़ा सकता, मैं अल्लाह के अलावा किसी और के लिए नजर न्याज, किसी और के लिए चढ़ावा, किसी और के लिए कुर्बानी नहीं पेश कर सकता। उन्होंने उसे कत्ल कर दिया और वो सीधे जन्नत में जा पहुंचा। मुसद अहमद हदीस नंबर 22 और भी दूसरे मकाम पर यह है, किताबो तौहीद सफा नंबर 78 और 79। इस बाब से मिलती जुलती दूसरी हदीस, अभी तक तो हमने पढ़ा कि अल्लाह के गैर के नाम पर अगर जानवर ज़िबा करेंगे, क्योंकि वो जानवर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बनाया, उसके खून, उसकी रगों में खून अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दौड़ाया है, तो उसी अल्लाह ही के नाम पर वो ज़िबा होगा और अल्लाह ही की रजा के लिए, अल्लाह ही की खुशनुदी के लिए, अल्लाह ही को राजी करने के लिए उसको ज़िबा किया जाएगा। तो ये इबादत है और हलाल है, इबादत है, ये बहुत बड़ा अज्र का काम है। लेकिन अगर अल्लाह के नाम से ज़िबा कर रहा है लेकिन किसी और को राजी करने के लिए कर रहा है तो ये शिर्क होगा। अगर किसी और के नाम से ज़िबा कर रहा है और किसी और को राजी करने के लिए कर रहा है ये भी शिर्क होगा। किसी और के नाम से ये ज़िबा कर रहा है लेकिन अल्लाह को भी राजी करना चाहता है तो इस खाने की मुमानियत है कि उसने अल्लाह के नाम से नहीं ज़िबा किया है, तो ये भी नाजायज। अब असबाब बनने वाली चीज शिर्क, शरीयत में जहां शिर्क से की वजाहत की गई है, यानी शिर्क को बता दिया गया है, वहीं शिर्क के जराए
اور وسائل بھی ختم کر دیے گئے. یعنی کوئی چیز شرک کا ذریعہ بنتی ہے یا وسیلہ بنتی ہے, راستہ بنتی ہے, تو اسلام نے اس کو بھی ختم کر دیا. اسی سے تعلق رکھتا ہے یہ باب, باب نمبر 10. جہاں غیر اللہ کے نام پر ذبح کیا جاتا ہو وہاں اللہ تعالی کے نام پر ذبح کرنا جائز نہیں. اللہ کے نام پر ذبح کر رہا ہے لیکن اس جگہ میں ذبح کر رہا ہے جہاں پہ غیر اللہ کے نام پر ذبح ہوتا ہے, ایسی جگہ میں ذبح کرنے سے کرنا جائز نہیں ہے. اس کے لیے ایک آیت اور ایک حدیث مؤلف نے لے کر کے آیا. پتہ ہی چلا کہ جگہ وسیلہ بن سکتی ہے شرک کا, کیونکہ اس جگہ میں جب انسان ذبح کرے گا تو وہاں جا کر کے ذبح کرنے کی کیا ضرورت ہے, اور اس کا دل مائل ہوگا اور مشرک کی حوصلہ افزائی ہوگی. مشرک بھی خوش ہوگا کہ ہاں اس نے بھی لا کر کے یہاں ذبح کیا, اس کی حوصلہ افزائی ہوگی. آپ کے دل میں بھی عظمت آ سکتی ہے اگر وہاں جا کر کے ہم ذبح کریں گے اس آستانے میں, تو ہمارے دل میں بھی اس بزرگ کی یا اس مدفن جو بھی شخص ہے ان کی عظمت آ سکتی. شرک کے بہت سے اسباب و وسائل ہوتے ہیں, وجہ بنتے ہیں شرک کی, جس میں سے مشرک کی مشابہت بھی ہے. تو کوئی ایسا وسیلہ نہ اختیار کریں جو شرک کے قریب کر دے. پورا لب لعاب اس باب کا یہی ہے کہ کوئی ایسا وسیلہ یعنی ایسا راستہ یا ایسا کوئی کام نہ کریں, اختیار کریں جو شرک سے ہم کو قریب کر دے. اس تعلق سے پہلی آیت سورۃ توبہ آیت نمبر 108. اے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کبھی اس مسجد ضرار میں عبادت کے لیے کھڑے نہ ہوں. یہ مسجد منافقین نے بنائی تھی اور اللہ رب العزت کے دین کو کمزور کرنے کی نیت سے بنائی تھی, مسلمانوں کے اوپر ظلم اور کفر کو بڑھانے کے لیے بنائی تھی. ہے مسجد اور عبادت اللہ ہی کی جائے گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جاتے تو اللہ ہی کی عبادت کرتے, لیکن اس کے باوجود بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی نیت بتائی گئی کہ ان کی نیت اس مسجد کو بنانے کی پلاننگ کرنا ہے, دین کو تباہ کرنا, دین کو اندر نقصان پہنچانا ہے, اس لیے آپ وہاں کھڑے ہو کر کے اللہ کی عبادت بھی نہیں کر سکتے. اس کو مصنف نے اس آیت سے استدلال کیا ہے کہ جہاں پر حرام چیز کو استعمال کیا جائے, یعنی ایسا مقام پر جہاں معصیت یعنی شرک اور کفر کے مقام میں اللہ کی عبادت نہیں کی جائے گی. شرک اور کفر کے مقام پر, کیونکہ یہ کفر کا مقام تھا, مسجد ضرار جو منافقین نے بنائی تھی یہ کفر کا مقام تھا, یہاں پہ سازشیں ہونا تھا صحابہ کے خلاف, نبی مکرم کے خلاف, دین کے خلاف سازشیں ہونا تھا, یعنی کفر کا مقام تھا, شرک کا مقام تھا, اس لیے اللہ کے نبی کو عبادت سے روک دیا گیا. تو جہاں پر غیر اللہ کے نام پر ذبح ہوتا ہے وہ شرک کا مقام ہے, تو وہاں پر اللہ کے نام پر جانور ذبح نہیں ہوگا. اب آیت کو سنیں. اے نبی, آپ کبھی اس مسجد ضرار میں عبادت کے لیے کھڑے نہ ہوں, البتہ وہ مسجد جس کی بنیاد روز اول ہی سے تقوی پر رکھی گئی ہے وہ زیادہ موضوع ہے کہ آپ اس میں عبادت کے لیے کھڑے ہوں. اس میں ایسے لوگ ہیں جو پاک صاف رہتے ہیں, مطلب ان کا دل بھی اور لباس بھی اور ان کی طہارت بھی پاک ہوتی ہے, کو پسند کرتے ہیں, اور اللہ کو بھی صاف اور پاکیزگی اختیار کرنے والے لوگ ہی پسند ہیں. تو خلاصہ جیسا کہ بیان کیا گیا, ایسے مقام پر جو معصیت اور شرک اور کفر کے مقام ہو وہاں عبادت سے روک دیا گیا. اس مقام پر جانور ذبح نہ کرو جہاں مشرکین غیر اللہ کے لیے جانور ذبح کرتے ہیں. اس آیت سے اس بات کو مؤلف نے استدلال کیا, اور زبردست استدلال. اب اس کے اوپر ایک حدیث, جو حدیث سنن ابو داؤد میں بھی ہے اور سنن الکبریٰ البحقی میں بھی ہے. ثابت بن زحاق رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, ایک آدمی نے بوانا کے مقام پر اونٹ ذبح کرنے کی نظر مانی. بوانا ایک مقام ہے, وہاں پر انہوں نے دوسرے حدیث میں آتا ہے کہ 50 اونٹ ذبح کرنے کی انہوں نے نظر مانی کہ میں اس مقام پہ جا کر کے 50 اونٹ ذبح کروں گا. جیسے کوئی ابھی سعودی میں رہتا ہے تو اس نے نظر مان لیا کہ میں ہندوستان کے فلا شہر میں 4 جانور ذبح کروں گا, تو کر سکتا ہے. لیکن کر سکتا ہے کہنے کے پہلے جو فتویٰ دے رہا اسے چاہیے کہ وہ تحقیق کرے کہ تم سعودی میں رہ رہے ہو, ہندوستان کے فلاں مقام پر کیوں کرنا چاہتے ہو, اور وہ یہ بتائے کہ وہاں پہ غریب لوگ رہتے ہیں زیادہ, اور میں یہ چاہتا ہوں کہ وہاں پہ اللہ کے نام سے جانور ذبح کر کے غریبوں کو تقسیم کر دوں. کوئی دقت نہیں, کر سکتا ہے. لیکن وہ یہ بتائے کہ فلاں ہندوستان کے فلاں شہر میں اور فلاں آستانہ ہے, فلاں بزرگ مدفن ہے, دفن ہے, اور وہاں پہ لوگ جانور ذبح کرتے ہیں, میں اس جگہ میں اللہ کے نام سے ذبح کرنا چاہتا ہوں. اب بات گڑبڑ ہو جائے گی.
अब ऐसा नहीं हो सकता। इसी ताल्लुक से यह हदीस, एक आदमी ने बुआना के मकाम पर ऊंट ज़िबा करने की नजर मानी, उसने उसके मुतालिक नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया, किससे? आपके और मेरे नबी रहमतुल्लिल आलमीन इमामुल अंबिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसने पूछ लिया। मैंने नजर तो मानी है, अब उसके भी दिल में खटका है कि नजर तो मैंने मान ली अपने घर में नहीं, फला जगह में कुर्बानी करने की, कहीं ऐसा तो नहीं कि ये शरीयत के खिलाफ हो जाए। तो वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ रहा है। तो आपने फरमाया, देखिए आपने तहकीक किस तरह कर रहे हैं, आपने फरमाया क्या वहां दौरे जहालियत के किसी बुत को पूजा जाता था? दौरे जहालत में, क्योंकि अभी तो खत्म कर दिया गया, अभी तो सारे बुतों को लात उज्जा मनात और जितने भी बुत थे उन सबको खत्म कर दिया गया है। क्या इसके पहले, यानी यहां पे रियासत कायम होने के पहले, फतह मक्का के पहले, दौरे जहालत में, जहलियत के दौर में जब कुरान नहीं आया था, क्या वहां पे कोई आस्ताना था? क्या वहां पर जानवर किसी गैरुल्लाह के नाम पर जिबा किया जाता था? तो आपने फरमाया क्या वहां दौरे जहालत के किसी बुत की पूजा की जाती थी? साहबा ने कहा नहीं। आपने मजीद पूछा, अब आप दूसरा सवाल कर, क्या वहां मुशरिकीन का कोई त्यौहार होता था, यानी मेला लगता था और ईद बनाई जाती थी, मेला लगाया जाता था, त्यौहार मनाया जाता? साहबा ने कहा नहीं। आपने फरमाया तो अपनी नजर पूरी कर लो। अब आपने इजाजत दे दी, अप्रूवल दे दिया कि हाँ तुम अपनी नजर पूरी कर सकते हो। उससे क्या पता चला कि अगर वो मेला ठेले की जगह थी, ईद मनाई जाती थी, कोई त्यौहार मनाया जाता था, यानी किसी बुजुर्ग के नाम पर कोई मेला लगाया जाता था या किसी बुजुर्ग के नाम पर जानवर जिबा किया जाता था, तो ये चीज पहले पूछ ली, ऐसा तो नहीं? तो आपने कहा नहीं है। तो कहा ठीक है, इजाजत है। फिर आपने कहा याद रखो, अब दो मसले नजर के ताल्लुक से बता रहे हैं। अभी तो कुर्बानी के ताल्लुक से एक मसला रसूल अल्लाह ने फरमा दिया, बता दिया, समझा दिया, अब नजर के ताल्लुक से दो मसले बता। याद रखो, जो नजर अल्लाह ताला के नाम के नाफरमानी के मुतालिक हो, जो नजर अल्लाह ताला की नाफरमानी के मुतालिक हो, यानी किसी ने कोई ऐसी नजर मान लिया कि मैं अब अपनी बहन से बात नहीं करूंगा, नजर मानता हूं मैं अल्लाह की, या मैं अब उमरा करने नहीं जाऊंगा, तो ये अल्लाह की नाफरमानी की नजर है। अब हज करने नहीं जाऊंगा, अल्लाह की नाफरमानी की नजर, या इंसान के तसरुफ व इख्तियार में नहीं, यानी ऐसी नजर उसने मान लिया जो उसके उसके इख्तियार में ही नहीं, 1000 रकात नमाज पढ़ूंगा इख्तियार में नहीं है, उठते बैठते बन नहीं रहा है, या ऐसी नजर मान लिया उसने कि अगर ये मेरा काम हो गया, अल्लाह रब्बुल इज्जत अगर ये मेरा काम हो गया, औलाद हो गई, तो वो फला की बिल्डिंग में सदका कर दूंगा, तो बिल्डिंग इसकी है नहीं, ये कैसे सदका करेगा, फला का गुलाम में आजाद कर दूंगा, तो इसका है ही नहीं, इसके ऊपर इसकी ताकत ही नहीं होती कि उतनी दौलत ये सदका कर सके। तो ये दो चीज आपने फरमाई। फिर से देखें, याद रखो, जो नजर अल्लाह ताला की नाफरमानी के मुतालिक हो या इंसान के तसरुफ व इख्तियार में ना हो, उसे पूरा करना हरगिज जायज नहीं, ऐसी नजर को पूरा करना हरगिज जायज नहीं। अबू दाऊद हदीस नंबर 3313 और सुनन कोबरा जिल्द नंबर 10 और हदीस नंबर 83। नजर के ताल्लुक से मासियत की नजर, यानी शिर्क करूंगा, बिदत करूंगा, या शराब पीने की नजर मान ले, कुछ चोरी करने की कि ये मेरा काम हो गया तो मैं इतने लोगों को शराब पिलाऊंगा, ऐसी नजर पूरी नहीं करना। दूसरा, नजर ऐसी नजर जो आपकी मिल्कियत में ना हो, आपकी ताकत में ना हो, ऐसी नजर भी पूरी नहीं करना। और इताअत की नजर फर्ज है, इताअत की नजर फर्ज है, जैसे यहां पे इन्होंने सहाबी ने कहा कि मैं फला जगह पे मैं नजर मानता हूं, तो रसूल अल्लाह ने कहा कि अपनी नजर को पूरी करो। अब नजर पूरी, जैसे किसी ने मासियत की गुनाह की नजर मान ली और वो नजर पूरी नहीं करेगा, तो इसका उसे कफारा देना होगा। नजर पूरी नहीं की जाएगी लेकिन कफारा देना होगा, और जो कसम का कफारा है वही नजर का भी कफारा होगा, यानी गुलाम आजाद करना और वगैरह वगैरह। आखिर में दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जो कुछ भी हमने पढ़ा उसमें हमें मजीद गौर फिक्र करने, तहकीक करने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह हमें जब तक जिंदा रख, इन्ना सलाती व नुसुकी व महया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ए अल्लाह हमारी नमाज सिर्फ तेरे लिए कर दे, हमारी कुर्बानी, हमारा जीना, हमारा मरना, ए अल्लाह हम सिर्फ तेरे लिए करने वाले हो जाएं। ए अल्लाह ऐसी हमें तौफीक अता फरमा, जब तक हमें जिंदा रख, तौहीद के ऊपर हमें जिंदा रख, सिर्फ और तेरी रजा के लिए अमल करने वाला बना करके हमें जिंदा रख। जब हमारा खात्मा फरमा तो खात्मा बिलखैर फरमा और नेकोकारों के साथ हमारा शुमार फरमा दे। आमीन या रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।